नमस्कार दोस्तों, अगर आपके पास भी एक आईफोन है तो ये सेटिंग करके आपको बहुत मजा आने वाला है। तो इस सेटिंग से क्या होता है मैं आपको दिखाता हूँ। जब भी आप चार्जर लगाएंगे तो ये आवाज आएगी, विनय का आईफोन चार्ज हो रहा है। तो इस सेटिंग को करने के लिए आपको जाना है होम स्क्रीन में, उसके बाद शॉर्टकट और फिर शॉर्टकट में ऑटोमेशन। फिर आपको ये कोने का जो प्लस का आइकन है इस पर क्लिक कर देना है। उसके बाद क्रिएट पर्सनल ऑटोमेशन। उसके बाद आपको यहाँ पर सर्च मारना है चार्जर। चार्जर पर क्लिक करना है और इज कनेक्टेड पर टिक करना है। उसके बाद नेक्स्ट और नेक्स्ट में ऐड एक्शन और उसके बाद आपको यहाँ सर्च मारना है स्पीक टेस्ट। स्पीक टेस्ट पर क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर कोई भी टेक्स्ट लिख देना है जो भी आप चाहते हैं कि फ़ोन चार्जिंग पर लगाएं और वो बोले, तो आपको यहाँ पर लिख देना है। उसके बाद नेक्स्ट और फिर डन। इसी तरह से आप चार्जर डिस्कनेक्ट करें तो जो साउंड आए वो भी आप इसी तरह से सेलेक्ट कर सकते हैं। अभी चार्जर क्यों निकाल दिया, पूरा चार्ज तो होने दे। तो उसके लिए भी आपको शॉर्टकट में जाना है और उसके बाद ऑटोमेशन, फिर प्लस के आइकन पर टैप करना है। उसके बाद क्रिएट पर्सनल ऑटोमेशन, चार्जर और फिर इज कनेक्टेड से हटा के आपको इज डिसकनेक्टेड पर क्लिक करना है, ऐड एक्शन और वही स्पीक टेस्ट और फिर जो भी आप टेक्स्ट चाहते हैं वो यहाँ पर लिख दीजिए और नेक्स्ट, उसके बाद डन।